مخلص يأتي دوما لرب واحد ديان بروح ملؤها طهر وقلب كله إيمان. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله وكفى وسلام على عباده الذين اصطفى. أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. اليوم أكملت لكم دينكم وأتممت عليكم نعمتي ورضيت لكم الإسلام دينا. صدق الله العظيم. اللهم صل على سيدنا ومولانا محمد وعلى آل سيدنا ومولانا محمد وبارك وسلم. اللہ نے اس آیت کریمہ میں دین اسلام کے بارے میں یہ ارشاد فرمایا کہ میں نے دین کو تمہارے اوپر مکمل کر دیا، اس نعمت کو تام کر دیا اور دین اسلام کو تمہارے لیے پسند کر لیا. دنیا کے اندر اگر کوئی بادشاہ ہو، حکمران ہو، اگر اس کی خدمت میں ہم کوئی تحفہ، کوئی ہدیہ لے کر پہنچیں، وہ چاہے کتنا بھی عمدہ ہو، اچھا ہو، مکمل ہو، لیکن اگر بادشاہ کو وہ تحفہ اور وہ ہدیہ پسند نہ آئے تو اس کے مکمل ہونے سے کوئی فائدہ نہیں. ہمارا مقصد بادشاہ کی خدمت میں جو ہدیہ لے کر جا رہے ہیں اس سے بادشاہ کو خوش کرنا ہے، وہ راضی ہو جائے. اب ہم نے اپنی نظر کے اعتبار سے عمدہ سے عمدہ تحفہ اور ہدیہ منتخب کیا اور بادشاہ کی خدمت میں لے کر پہنچے لیکن اسے پسند نہ آیا تو اس سے کوئی فائدہ ہونے والا نہیں. اور اگر وہ تحفہ مکمل نہ ہو، ناقص ہو، کم درجے کا ہو، لیکن بادشاہ اگر اس کو پسند کر لے تو ظاہر ہے کام بن جائے گا. لیکن اگر وہ تحفہ اور وہ ہدیہ مکمل بھی ہو اور بادشاہ کو پسند بھی ہو تو نور علی نور ہے. یہ دین اسلام جو اللہ نے پیارا دین اور پیارا مذہب ہمیں عطا فرمایا، دونوں باتیں اللہ تعالیٰ نے قرآن کریم کی سایت میں بیان فرما دی کہ یہ دین اسلام مکمل بھی ہے اور یہ دین اسلام تمام بادشاہوں کا بادشاہ، ہمارا خالق و مالک، پوری کائنات کا پالنہار اور پروردگار، اس کو یہ پسند بھی ہے. اب مکمل بھی ہے اور پسند بھی ہے. جب ہم اس کو قبول کریں اور اس کے تقاضوں کے اوپر عمل کریں اور بارگاہ الہی میں اس کو لے کر پہنچے تو ظاہر ہے ہمارا کام بن جائے گا اور آخرت ہماری سنور جائے گی. یہ اتنی بڑی نعمت ہے، اتنی بڑی نعمت ہے کہ دنیا اور آخرت کی تمام نعمتوں کا مدار اسی دین اسلام پر ہے، اسی مذہب اسلام پر ہے. اللہ نے وَأَتْمَمْتُ عَلَيْكُمْ نِعْمَتِي فرمایا، جس کو اللہ نے نعمت فرمایا ہو اور وہ ایسی نعمت جو تام اور مکمل ہے اور کامل ہے تو ظاہر ہے وہ کتنی بڑی نعمت ہوگی. دنیا کی نعمتیں بھی اسی کی وجہ سے ہیں اور آخرت کی نعمتیں بھی اسی کی وجہ سے ملیں گی. اگر دنیا کے اندر کوئی دین اسلام کا ماننے والا نہ رہے تو اللہ کا اس کائنات کے بنانے کا اور عبودیت کا مقصد یہ ختم ہو جائے گا. پھر اللہ تعالیٰ اس کائنات کے نظام کو فنا کے گھاٹ اتار دے گا اور قیامت برپا کر دی جائے گی. اس کا مطلب یہ نکلتا ہے کہ آج تمام قومیں جو زندہ ہیں وہ بھی دین اسلام کی برکت، مسلمان آج دین اسلام کی برکتوں سے فائدہ اٹھا رہے ہیں اور غیروں کی نظر میں جو دین اسلام کھٹک رہا ہے وہ بھی اس کو اپنے حق کے اندر نعمت سمجھیں، اللہ کا فضل اور اللہ کا احسان سمجھیں. جب تک دین اسلام کے ماننے والے
और मुसलमान इस दुनिया के अंदर मौजूद हैं तो उस वक्त तक दुनिया की जितनी कौमें हैं वो भी जिंदा हैं और उनको रोजी मिल रही है। अल्लाह दुनिया की नेमतों से माला माल फरमा रहा है। ये मुसलमानों का और इस्लाम का एहसान है। जिस दिन दीन इस्लाम नहीं रहेगा और दीन इस्लाम के मानने वाले नहीं रहेंगे, इस दुनिया का वजूद ही खत्म कर दिया जाएगा। आखिरत की नेमतों का मदार इस दीन इस्लाम पर, इतनी बड़ी नेमत कि आखिरत दुनिया के अंदर कितने भी बड़े नेक अमाल कर ले, अच्छे से अच्छे अमाल कर ले, लेकिन अगर दीन इस्लाम से वो बहरा बर और माला माल नहीं है, दीन इस्लाम का मानने वाला नहीं है, तो आखिरत के अंदर उसको दुनिया के नेक अमाल पर कोई अजर व सवाब नहीं मिलेगा। ख्वाजा अबू तालिब हुजूर अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के चचा, बेपना मोहब्बत करने वाले, काफिरों के जुल्म और सितम से बचाने वाले, हिफाजत करने वाले, अपनी तमाम कुव्वतें हुजूर अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के लिए कुर्बान करने वाले और हर मौके पर आपके काम आने वाले, मेरे आका भी बार बार इसी बात के ख्वाहिशमंद थे कि मेरे चचा दीन इस्लाम को और कलमा ईमान को कबूल कर लें। हुजूर अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के साथ कितनी नेकियां की हैं, कितनी अच्छाइयां और भलाइयां की हैं, लेकिन दीन इस्लाम और कलमा ईमान को कबूल न किया तो आखिरत के अंदर ये दुनिया की हुई नेकियां काम नहीं आए। तो दुनिया आखिरत के अंदर तमाम नेमतों का मदार दीन इस्लाम पर है। अगर किसी ने बेपनाह गुनाह किए हों, समंदर के झागों से भी ज्यादा, और मैदान महशर में एक बंदा अल्लाह का ऐसा पहुंचेगा कि ता हद्द निगाह उसके गुनाहों के दफ्तर फैला दिए जाएंगे, 99 दफ्तर गुनाहों के होंगे, कोई नेकी और अमल खैर उसके नेकियों के दफ्तर में मौजूद ना होगा। लेकिन हदीस बिताका आपने बार बार सुनी होगी, अल्लाह फरमाएगा कि जाओ आज किसी के ऊपर जुल्म नहीं किया जाएगा, और मीज़ान अदल और मीज़ान अमल के पास जाकर अपने आमाल को तुलवाओ। वो कहेगा ए अल्लाह मेरी तो हलाकत के अलावा कोई रास्ता ही नहीं है, लेकिन फिर भी अल्लाह उसको भेजेगा कि हमारे पास तुम्हारे लिए एक नेकी है, जिंदगी के किसी गोशे में इखलास के साथ तुमने कलमा ईमान पढ़ा था, तमाम गुनाह तराजू के एक पल्ले में रख दिए जाएंगे और वो पर्ची जिसके ऊपर कलमा ला इलाहा इल्लल्लाह लिखा हुआ होगा तराजू के दूसरे पल्ले में रख दिया जाएगा तो वो पल्ला झुक जाएगा और इसकी मगफिरत का फैसला कर दिया जाएगा। अल्लाह अगर चाहेगा तो गुनाहों को की सजा न देकर माफ कर देगा और इस कलमे की वजह से और दौलत इस्लाम की वजह से बगैर अजाब दिए उसको माफ करके जन्नत में दाखिल कर देगा। यह अल्लाह के फजल पर मौकूफ है। लेकिन अगर दीन इस्लाम नहीं है तो इन्नल्लाह ला यग़फिरु अन युशरका बिही व यग़फिरु मा दून ज़ालिका लिमन यशा, अल्लाह शिर्क को माफ नहीं करेगा जो इससे, जो दीन इस्लाम को कबूल करने वाला नहीं, कितने भी दुनिया के अंदर अच्छे से अच्छे और बड़े से बड़े आमाल कर ले, आखिरत के अंदर उसकी नजात की कोई राह ना होगी। तो आखिरत की तमाम नेमतों का मदार इस दौलत ईमान पर है, कलमा ईमान पर है, इस दीन इस्लाम और मजहब इस्लाम पर है। ये इतनी बड़ी नेमत है। दुनिया के अंदर जो हम इबादतें अदा करते हैं उसमें कुछ मुस्तहबात हैं, कुछ मसनून और सुन्नतें हैं, कुछ वाजिबात हैं, कुछ फराइज हैं। अगर मुस्तहब पर अमल करें सवाब, ना अमल करें तो कोई गुनाह नहीं है। अगर सुन्नतों को छोड़ दिया तो सुन्नतों के छोड़ने की वजह से आखिरत के अंदर इताब होगा, लेकिन फराइज और वाजिबात को अगर छोड़ेगा तो उसकी वजह से अल्लाह के यहाँ अजाब होगा। हर एक का अलग अलग दर्जा है। कुछ इबादतें ऐसी हैं कि ना करो, जैसे मुस्तहबात नवाफिल, कोई गुनाह नहीं है, लेकिन कुछ ऐसी इबादतें हैं जो जिम्मे में फर्ज है, करनी ही पड़ेगी। लेकिन कुछ आमाल ऐसे भी हैं कि इबादतों के लिए मौकूफ अलग हैं, मिसाल के तौर पर फर्ज नमाजें हैं या सुन्नत और नफिल नमाजें हैं,
अगर हम वुजू नहीं करेंगे तो उसके बगैर नमाज अदा नहीं होगी, सुन्नत और नफिल नमाज अदा नहीं होगी। तो ये फर्ज इबादतों के लिए, नमाजों के लिए मौकूफ अलैह है, इसके ऊपर मौकूफ है कि वुजू के बगैर नमाज ही अदा नहीं होगी। तो कुछ इबादत ऐसी जो मौकूफ अलैह का दर्जा रखती हैं, लेकिन ये दीन इस्लाम ऐसा है कि तमाम आमाल का मदार और तमाम आमाल का मौकूफ अलैह यही है। इसके बगैर कोई नेक अमल कबूल नहीं, इसके बगैर कोई ज़कात कबूल नहीं, सदका कबूल नहीं, नमाज कबूल नहीं, कोई अमल खैर कबूल नहीं, कोई इबादत कबूल नहीं। दुनिया के अंदर अल्लाह ताला काफिरों को जो नेक अमल करते हैं किसी न किसी सूरत और शक्ल में दुनिया के अंदर बदला दे देता है, लेकिन आखिरत के अंदर सवाब का, नजात का और तमाम अमाल के ऊपर अजर व सवाब का मदार इसी दीन इस्लाम पर है। इसलिए अल्लाह ने फरमाया वह अतमंतु अलैकुम नियमती, तुम्हारे ऊपर मैंने अपनी इस नेमत को ताम और मुकम्मल कर दिया। इतनी बड़ी नेमत अल्लाह तबारक व ताला ने हमें अता फरमाई, और जब कोई नेमत मिले तो उस नेमत के कुछ हुकूक होते हैं, कुछ तकाजे होते हैं। जिस दर्जे की नेमत है उस नेमत का इसी दर्जे का हक होगा, और नेमतों का एक हक यह है कि जब अल्लाह नेमतों से नवाजे तो उस पर शुक्र अदा किया जाए। शकूर अल्लाह के लिए भी इस्तेमाल फरमाया गया है कुरान करीम के अंदर। शुक्र करना और शकूर दो माना में इस्तेमाल होता है। अगर हाजतमंद और जरूरतमंद नहीं है तो उसके लिए अगर शुक्र और शकूर का लफ्ज इस्तेमाल करेंगे तो इसका मतलब होगा कदरदानी करना। अल्लाह हमारी इबादतों का मोहताज नहीं, अल्लाह की जात समद और बेनियाज है। अगर हम अल्लाह की इबादत करें और अल्लाह उसके अल्लाह के लिए शकूर का लफ्ज इस्तेमाल कर रहा किया जा रहा है, इसका मतलब है कि अल्लाह हमारी इबादतों की कदरदानी करता है, अल्लाह कद्र करता है, उसके ऊपर अजर सवाब इनायत फरमाता है। लेकिन जो जरूरतमंद है, जो मोहताज है, उसके लिए अगर शुक्र का लफ्ज इस्तेमाल करेंगे तो इसका मतलब होगा उन नेमतों के ऊपर, उनकी नेमतों के हुकूक अदा किए जाएं, उन नेमतों पर शुक्र अदा किया जाए। अल्लाह ने दौलत इस्लाम हमें अता फरमाई, दीन इस्लाम हमें अता फरमाया, इस नेमत का तकाजा यह है कि हम दिल से भी अल्लाह का शुक्र अदा करें, जुबान से भी अल्लाह का शुक्र अदा करें कि बगैर मांगे अल्लाह ने अता फरमाई, बगैर सवाल किए अल्लाह ने अता फरमाई, बगैर पैसा खर्च किए हुए अल्लाह ने यह दौलत हमें अता फरमाई, कहीं का सफर हमें नहीं करना पड़ा, अल्लाह ने बगैर सफर के, बगैर मशक्कत के दौलत इस्लाम से हमें माला माल फरमाया है, हमें मुसलमानों के घराने में पैदा फरमाया, मीरास के तौर पर नस्लम बादा नस्लिन अल्लाह ने यह दौलत हमें अता फरमाई, हमें अल्लाह ने इस्लामी नाम बगैर दरख्वास्त के, बगैर मांगे अता फरमाया है। इसलिए आज इस नेमत की कद्र हमें नहीं हो रही है। इस नेमत की कद्र तो सहाबाए किराम से पूछो कि वो सहाबाए किराम जिन्होंने इस्लाम से पहले का जमाना देखा था, इस्लाम के बाद के जमाना भी देखा, और जब दोनों जमानों के दरमियान मुआजना किया और मुकाबला किया तो उन्हें नजर आया कि कुफ्र का जमाना जुल्मत का था, कुफ्र का जमाना तारीकी का था, कुफ्र का जमाना अंधेरों का था, मासियत और नाफरमानी का था, गुनाहों का था, अल्लाह के इताब अल्लाह के कहर में जीने का था और मरने का था। लेकिन अल्लाह ने जब ईमान की दौलत अता फरमाई तो अल्लाह ने नूर अता फरमाया, उनकी जिंदगियों को मुनव्वर कर दिया, उनके दिल की तारीकियों को दूर कर दिया, मासियतें इताद और फरमा बरदारी में बदल गई, गुनाह अल्लाह की तरफ से नेकियों में बदल गए। और इसीलिए जाफर तैयार शाह नजाशी के दरबार में खड़े होकर कहते हैं, अरे बादशाह सलामत, ये मक्के से एक वफ्द आया है कासिदों का, और हमें फिर उसी दलदल में और नजासत और नापाकी में और कुफ्र और शिर्क की जुल्मतों के अंदर धकेलना चाहते हैं। हम पत्थरों को पूजते थे, हम खुदा को जानते नहीं थे, हम मुर्दार खाते थे, हम बदकारियां करते थे, हमारे ताकतवर कमजोरों पर जुल्म करता था,
हम पड़ोसियों के हुकूक अदा नहीं करते थे, यहां तक कि हमारे दरमियान एक ऐसे नबी आए जिनकी 40 साल जिंदगी को हम जानते हैं, जो मुकद्दस है, पाकीजा है और इतनी पाक साफ सुथरी जिंदगी रखने वाले हमारे दरमियान आए। हम उनके ऊपर ईमान लाए, उन्होंने अल्लाह के हुकूक भी बताए, हमें बंदों के भी हुकूक बताए, हम उनके ऊपर ईमान लाए। कितने जुल्म सहे हैं, जुल्म और सितम की चक्की में पीसे गए हैं। वो कौन सा जुल्म था जो सहाबाए किराम के ऊपर न आजमाया गया हो, लेकिन वो इस्लाम की दौलत से वाकिफ थे, उसकी नेमत को जानते थे, इसलिए कोई जुल्म उनको इस्लाम से फेर न सका और इस्लाम के ऊपर उनको इस्तिकामत नसीब हुई। लेकिन आज हमारा हाल ये है कि जो अल्लाह ने इतनी अजीम दौलत अता फरमाई कि दुनिया और आखिरत की नेमतों का मदार उसी नेमत पर है, जो मौकूफ अलैह है, उससे बड़ी कोई नेमत नहीं, लेकिन आज हमें उसके ऊपर शुक्र अदा करने की तौफीक नसीब नहीं होती। हम अपनी जिंदगी का मुहासबा करें, और जब से हमने होश संभाला है उस वक्त से लेकर आज तक पूरी जिंदगी के ऊपर एक तायराना नजर डालें और पूरी जिंदगी का जायजा लें, क्या किसी जिंदगी के गोशे में और जिंदगी के किसी वक्त में हमें इस नेमत पर खुलूस दिल के साथ अल्लाह की नेमत की शुक्रगुजारी की तौफीक नसीब हुई है। हम कारोबार को नेमत समझते हैं, हम जमीन को नेमत समझते हैं, हम गाड़ी बंगले को नेमत समझते हैं, बीवी बच्चों को नेमत समझते हैं, अच्छे खाने पीने को हम नेमत समझते हैं, ये तमाम चीजों को हम नेमत समझते हैं। कोई पूछता है तो कहते हैं अल्लाह का शुक्र है हमें अल्लाह ने अच्छा कारोबार दिया, अल्लाह का शुक्र है अच्छी बीवी और हमें अल्लाह ने बच्चे अता फरमाए, अल्लाह का शुक्र है अल्लाह ने हमें घर बार अता फरमाया, अल्लाह का शुक्र है जमीन और जायदाद अता फरमाई। तमाम चीजों को हम नेमत समझते हैं और उसके ऊपर शुक्र अदा करते हैं, लेकिन जिसके बदले में और नतीजे में और तुफैल और सदके में अल्लाह ने ये नेमतें हमें अता फरमाई हैं, उस अजीम नेमत पर भी हमने कभी अल्लाह का शुक्र अदा किया कि अल्लाह तेरा बेपना करम और एहसान, ए अल्लाह तेरा लाख लाख शुक्र और एहसान, तूने बगैर इस्तिहकाक के हमें दौलत इस्लाम अता फरमाई। नहीं मालूम हम किसी मंदिर का घंटा बजाते हुए नजर आते, मालूम नहीं कितने बुतों के सामने अपनी पेशानी को टेकते हुए नजर आते और पत्थरों के और कंकरों के सामने हम सजदा करते हुए नजर आते। ए अल्लाह तेरा एहसान, ए अल्लाह तेरा शुक्र कि तूने हमें शिर्क से, बुतपरस्ती से, नजातों से नजात अता फरमाकर बगैर इस्तिहकाक के, बगैर सवाल के दौलत इस्लाम से माला माल फरमाया। अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को अल्लाह ने बताया और बनजर नबूवत बतौर मुअज्जिज़े के पहचान लिया कि मेरी उम्मत के लोग मादी नेमतों को तो नेमत समझेंगे, खाने पीने को, जमीन जायदाद को, बीवी बच्चों को, बिजनेस तिजारत कारोबार को, दुकान और घर बार को, तमाम चीजों को नेमत समझेंगे, लेकिन इस ईमान और इस्लाम को नेमत ना समझेंगे, जुहूल हो जाएगा, निसियान हो जाएगा और मुस्तकिलन बिल इस्तिक्लाल इस नेमत के ऊपर अल्लाह का शुक्र अदा न करेंगे। इसलिए हुजूर अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने अपनी उम्मत पर एहसान फरमाया और जिमनी तौर पर खाने पीने की दुआओं के तुफैल में और उनके जिम्न में इस नेमत इस्लाम पर शुक्र अदा करने की तालीम इरशाद फरमाई। ए अल्लाह के बंदो, ए मेरे उम्मतियों, तुम अगर मुस्तकिल तौर पर नेमत इस्लाम के ऊपर शुक्र अदा न कर सको तो जब खाकर फारिग हो ये अल्लाह की नेमत है, तो जब तुम दुआ पढ़ते हो अल्हम्दुलिल्लाहिल्लज़ी अतअमना व सक़ाना व जअलना मुस्लिमीन या मिनल मुस्लिम, तमाम तारीफ है उस अल्लाह के लिए। ए अल्लाह तेरी हम, तेरा शुक्र, तेरी सना, तेरी बेपना तारीफ, तूने हमें खिलाया अतआमाना। देखो अल्लाह की तारीफ खिलाने पर ये नेमत है,
वसकाना, तूने हमें पिलाया अल्लाह की हम्द सना पिलाने पर। लेकिन इसके बाद अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने यह तालीम फरमाई कि अल्लाह की तारीफ इस पर भी करो, वजअलना मुस्लिमीन, ए अल्लाह तेरा शुक्र और एहसान के तूने हमें मुसलमान बनाया। तो खाने पीने की नेमत के जिम्न में अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने हमें दौलत ईमान पर शुक्र अदा करने की तालीम इरशाद फरमाई है। अल्लाह हमें इस पर अमल करने की तौफीक अता फरमाए। आज हम ये चाहते हैं कि हर चीज कामिल और मुकम्मल हो, हमारा लिबास उम्दा हो, हमारा घर अच्छे से अच्छा हो, हमारी गाड़ी अच्छी हो, हमारी जिंदगी पुर ऐश और आराम दे हो, हर चीज आराम तलब हो। लेकिन हमने कभी ये गौर नहीं किया कि हमारा दीन इस्लाम भी हमारी जिंदगी के अंदर कामिल और मुकम्मल हो। अल्लाह ने इसी का तो मुतालबा किया है, या अय्युहल्लज़ीना आमनु उदखुलू फिस्सिल्मि काफ्फा, ऐ ईमान वालों पूरे पूरे तौर पर इस्लाम के अंदर दाखिल हो जाओ। अगर किसी का घर ऐसा हो, छत नीची हो, छप्पर का हो, मिट्टी की दीवारें हो, बिल्कुल बंद हो, उसके अंदर कोई पंखा ना हो, लाइट और बिजली का इंतजाम ना हो, पानी का सही इंतजाम ना हो, उसके अंदर कोई रहना पसंद ना करेगा क्योंकि आराम दे नहीं है, उसके अंदर आराम की जिंदगी बसर नहीं कर सकता। फटे पुरे पुराने कपड़े को जो जिस्म की साख्त के एतबार से सिले हुए भी ना हो, कोई पसंद नहीं करेगा। हर आदमी चाहता है कि कपड़ा अच्छा हो, मेरे बदन के मुताबिक सिला हुआ भी हो, उसके ऊपर नक्शो निगार भी हो, मेरा घर और बंगला ऐसा हो कि उसके अंदर रोशनदान भी हो, लाइट का इंतजाम हो, एसी हो, पंखे हो। गर्ज ये कि हम पूरी जिंदगी की जरूरियात को देखें तो हम में से हर शख्स ये चाहता है कि वो कामिल और मुकम्मल हो। काश इसी तरह हम चाहते फरमाने खुदावंदी के मुताबिक कि हमारी जिंदगी के अंदर दीन इस्लाम भी कामिल और मुकम्मल हो, खूबसूरत से खूबसूरत तरीन दीन इस्लाम हमारी जिंदगी के अंदर आ जाए। एक इस्लाम यह है कि सिर्फ हम ला इलाहा इल्लल्लाह मुहम्मदुर रसूलुल्लाह पढ़ लें, गुनाहों में जिंदगी रहे, एक न एक दिन गुनाहों की सजा भुगत कर नजात तो मिल जाएगी। लेकिन कामिल नजात यह है कि हम दीन इस्लाम को कबूल करके उसके तकाजों के ऊपर अमल करें। यह ऐसा है जैसे दुनिया के अंदर हर चीज हम चाहते हैं बिल्कुल सही हो, कामिल हो, मुकम्मल हो, ऐसे ही हमारी जिंदगी का तकाजा और दीन इस्लाम का तकाजा यह है कि दीन इस्लाम कामिल और मुकम्मल हो। इसका नतीजा यह होगा कि दुनिया के अंदर कामिल और मुकम्मल इस्लाम तो आखिरत के अंदर नजात भी कामिल और मुकम्मल मिलेगी कि अल्लाह ताला बगैर हिसाब व किताब के जन्नत के अंदर दाखिल फरमा देगा। अल्लाह ने फरमाया अल्यौम अकमलतु लकुम दीनकुम व अतममतु अलैकुम निअमती व रज़ीतु लकुम अल-इस्लाम दीना। अल्लाह ने हमारे लिए इसको पसंद फरमा लिया है। और यह आयत करीमा मैदान अराफात में जुमे के दिन नाजिल हुई। यहूदी कहने लगा हजरत उमर हम तो ईद का दिन बना लेते। हजरत उमर रजी अल्लाह ने कहा कद अरफना मकान अल्लज़ी नज़ला फी, हम उस मकान को भी जानते हैं जिसमें यह नाजिल हुई है, उस दिन को भी जानते हैं जिस दिन यह नाजिल हुई है। वो जुमे का दिन था, अल्लाह ने तकवीनी तौर पर ईद का दिन अता फरमाया, मैदान अराफात था, यौम अराफा था कि तमाम हुज्जाज अल्लाह की बारगाह में वहां जमा होते हैं, हाजिर होते हैं। और बाद मुफस्सिरीन ने लिखा है कि उस दिन यहूदियों की भी ईद का दिन था, वो दिन नसारा की भी ईद का दिन था, वो दिन मजूसियों की भी ईद का दिन था, और हमारी ईद का दिन हफ्ते की ईद का दिन जुमे का भी दिन था और यौम अराफा था। इतनी सारी ईदें उस दिन जमा थी। अल्लाह ने इस आयत करीमा को नाजिल फरमाया और दीन इस्लाम हमारे लिए मुंतखब फरमाया और इस दीन को मुकम्मल फरमा दिया। इसका तकाजा यह है कि हम अपनी जिंदगी के अंदर इस्लाम को कामिल और मुकम्मल दाखिल करें, आखिरत के अंदर नजात कामिल और मुकम्मल मिलेगी। अल्लाह तबारक व तआला अमल की तौफीक अता फरमाए। وتعلو همتي دوما وتسبق خطوتي الأزمان فوقتي لا أضيعه بما يفضي إلى الخسران وكفي لا يفارقها أداوي